गाइस ऐसी लड़कियों की वजह से हम लड़के कभी लड़कियों की मदद नहीं करते। दरअसल में यहाँ पर दोस्तों ये लड़की काफ़ी चिल्ला रही होती है क्योंकि ये स्कूटी पलट जाती है और दोस्तों दूसरे लड़के को बुला देती है मदद के लिए। तभी ये दूसरा लड़का एक आ जाता है और दोस्तों इस लड़के की गाड़ी उठाने लगता है। और दोस्तों ये लड़का भला व्यक्ति लड़की की गाड़ी उठा के जब दे ही रहा होता है तब तक दोस्तों दूसरा वो लड़का लड़के की गाड़ी उठा के ले जाने लगता है। पर इसके बाद जो हुआ, अगर दोस्तों वो जानने से पहले दोस्तों अगर आप एक लड़के हो और पानी पीते तो वीडियो को लाइक कर देना, नहीं तो मैं समझ जाऊँगा कि आप दारू पीते हो दोस्तों। इसके बाद ये लड़का आगे निकल जाता है और दोस्तों आगे पुलिस चेकिंग लगी होती है। ये दोस्तों चोर निकल जाता है, ये भला व्यक्ति पकड़ जाता है। दोस्तों भला व्यक्ति सोच रहा होता है मैं दूसरे की गाड़ी लेके आया हूँ, अब क्या होगा। तब दोस्तों पुलिस इसका चालान काट देती है। दोस्तों ऐसी लड़कियों पर विश्वास नहीं करना चाहिए।